हेलो फ्रेंड, जागृति किचन में आप लोगों का वेलकम है। आज हम आप लोग के लिए सर्दी और ज़ुकाम का इलाज के लिए लाई हूँ, जो इसे पीने से आपको 10 मिनट में आपका ये ठीक हो जाएगा। इसे कम से कम 2 बार आपको पीना पड़ेगा, अगर ज़्यादा है तो आपको 3 बार पीना पड़ेगा। ये मैंने बड़ी इलायची ली, ये ब्लैक पेपर लिया मैंने गोल की, 8 से 10 लिया है, 4 लौंग लिया है, ये तुलसी का पत्ता लिया है, 4 इलायची ली है मैंने, गुड़ लिया है, 2 तेज पत्ते लिए हैं, दालचीनी लिया है, ये मैंने चुटकी भर हल्दी पाउडर लिया है, ये मैंने लिया है ये अजवाइन लिया है, ये अदरक का टुकड़ा लिया है। अभी सबको मैं क्रश कर लेती हूँ। ये मैंने बड़ी इलायची ली, ये गोलकी को भी, और ये लौंग और ये अदरक को भी मैं पेस्ट बना लेती हूँ। ये सबका पहले पेस्ट बना लेती हूँ। ये देखिए मैंने सारा चीज़ को कूट लिया है। इसको पीने से, इस काढ़ा को पीने से आपको जल्दी जुकाम ये सर्दी से आपको राहत मिलेगी, काशी से। इसमें मैं 2 गिलास पानी डालूंगी। ये देखिए 1 गिलास मैंने डाल दिया है। ये 2 गिलास मैंने इसमें पानी डाल दिया है। इसे हाई फ्लेम पर खौलाऊंगी। और ये मैंने करीब ये कोरोना टाइम मैंने पहले बनाई थी अपने भैया के लिए, और अपनी बहन को खूब पिलाया है। उन लोगों को बहुत फ़ायदा किया, इसलिए मैंने कहा कि आप लोग को भी शेयर करूं, क्योंकि मौसम अब चेंज हो रहा है तो घर में खांसी और ये सर्दी होती है, इसलिए मैं आप लोग के लिए ये वीडियो बना रही हूँ। एक बार चलिए तो अब बनाते हैं, और आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत फ़ायदा करता है। मैं ये अपनी मम्मी के लिए बनाऊंगी। मेरे घर में मम्मी को थोड़ा खांसी हो गया है, दवा खाना चाहती नहीं है, तो मैंने कहा कि चलो घर पर आके लिए बनाती हूँ। ये मैंने तेज पत्ता पहले से तोड़ लूँगी। अब एक उबाल आने के बाद मैं इसे ये पेस्ट जो बनाई हूँ वो मैं डालूँगी। ये पानी में उबाल आ गया है, तो इसमें मैं हल्दी पाउडर डालूँगी। पहले इसे लो करूँगी थोड़ा। अब इसमें जो पेस्ट मैं बनाई हूँ आदि का, बड़ी इलायची का, वो सब भी इसमें डालूँगी। ये देखिए सारी चीज़ इसमें डालेंगे। ये तुलसी का पत्ता, ये दालचीनी, और ये मैं इसे क्रश करके डालूंगी अजवाइन को। ये देखिए मैंने क्रश कर दिया, फिर डाल दी। अब इसे मैं अच्छी तरह पहले मिक्स करूंगी। अब इसमें जाएगा ये मीठा। अब इसे एक उबाल आने के बाद मैं इसे 10 मिनट के लिए एक उबाल आने के बाद इसे 10 मिनट के लिए मैं पकाऊंगी, और उसके बाद 10 मिनट के लिए मैं छोड़ दूंगी। जब ये आधा 2 गिलास पानी डाला है, अब 1 गिलास इसे पानी निकालूंगी, ताकि ये पूरा गाढ़ा हो जाए और ये फ़ायदा करे। ये नुस्खा ऐसे, ये नुस्खा आपको ऐसे भी फ़ायदा करेगा, क्योंकि ये मैं पहले भी बनाई हूँ। अब इसे लो कर देंगे। अब इसे 10 मिनट के लिए इसे पकाऊंगी। ये कितना अच्छा उबाल आ रहा है, इसका देखिए कलर भी चेंज हो गया है। आप ऐसा ही एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत फ़ायदा करेगा। अभी इसे और सुखाएंगे, तब तक कम ना हो जाए, आधा पानी ना हो जाए तब तक। ये देखिए आधा हो गया है, अभी थोड़ा और 2-3 मिनट लगेंगे। तब तक आप लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कीजिए।